भाई आजकल ना एक सीन चल रहा है कि अगर थोड़ी सी भी किसी को बाइक चलाने आ गई ना तो हर बंदा अपने आप को राइडर समझने लगता है। मैं भाई घर से निकला ऐसी राइड के लिए, मुझे रास्ते में एक लड़का मिला, मुझसे कह रहा भैया रेस करोगे? मैंने कहा रेस वेस मैं करता नहीं हूँ, मैं राइडर हूँ भाई, राइड करता हूँ। कह रहा भैया तुम्हें पता है मुझे ना विली विली भी आती है, मुझे मैं राइडर हूँ ये हूँ। मैंने कहा यार चल ठीक है। फिर मेरे को लगा, मैंने कहा चल यार देख लेता हूँ उसके स्टंट विस्टंट कैसे करता है। मैंने कहा जरा विली मार के दिखाइयो। भाई साहब ये विली मारी है उसने। 有人，मेरी गांड फट गई है विली देख के। टैग करो ऐसे राइडर को।